हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जैसे कि आप सभी को पता है, आजकल बहुत सारे लोगों को खांसी और कफ की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है। लाखों रुपए खर्च करने के बाद भी कोई आराम नहीं मिलता। ऐसे में काम आते हैं दादी नानी के नुस्खे। आज की इस वीडियो में बात करेंगे ऐसे ही एक बेहतरीन नुस्खे के बारे में। इसके लिए आपको चाहिए 2 इलायची, 4 लौंग। दोनों को आप गैस पर भून लें और इतनी देर तक भूनें जब तक वो बिल्कुल राख ना हो जाए। उसके बाद एक बाउल में दोनों को ले लें और मैश कर लें। फिर उसमें 1 स्पून जिंजर जूस मिला लें। नुस्खे का इफ़ेक्ट बढ़ाने के लिए इसमें 1 चम्मच हनी ऐड कर लें। को मिलाकर एक पेस्ट बना लें और डेली सुबह शाम 1-1 चम्मच खाएं। आपको 1 हफ्ते के अंदर ही नुस्खे में बेहतरीन रिजल्ट नज़र आएंगे। बाकी मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। थैंक यू।